मेरा नाम है गुफरान अहमद, मिर्ज़ापुर बर्ड में स्वागत है दोस्तों आपका। मैं आज फिंचिस लाया हूँ, जैबरा का फिंच वाइट लाया हूँ, ग्रे कलर में आपको दिखाता हूँ कहाँ से लाया हूँ ये भी बताऊँगा। कैसे सेट उसको मैं पिंजरा छोटा सा केज में तैयार किया हूँ, उसी में मैं डालने वाला हूँ। आज भर के लिए मैं तो छोटे केज में रखूँगा, लेकिन कल मैं लाऊँगा बड़ा केज। आइए आपको दिखाते हैं। ये है जैबरा का फिंच है, वाइट लाया हूँ और ग्रे लाया हूँ। ये देखिए, वाह ग्रेट, बहुत अच्छा लग रहा है ये। अब मैंने लिया भी तो वहाँ से बहुत अच्छा लग रहा था ये, और इसको मैं देखा तो मुझे बहुत अच्छा लगा और इसको मैं लाया, उसमें छोड़ता हूँ। ये केज है इसका, इसी केज में मैं इसको छोड़ूंगा। अब आप देखिएगा मैं इसको इस केज में कैसे छोड़ता हूँ। हाँ असद भाई, थोड़ा आप आइए इधर, इसको खोलिए, इसको ऐसे करिए आप। पहले इसका साइज देख लेते हैं क्या है, ये सही हो रहा है नहीं तो ये उड़ जाएंगी ये बड़ा टाइम लगा रहा है, खोलने में लग रहा है। कहाँ गई उनके? वाइट पेयर लाया था और ये पेयर लाया था, ये दोनों पेयर तो है इसमें, लेकिन वाइट बर्ड मुझसे उड़ गई। बड़ी मुझे वो दुख हो रहा है। मैंने बहुत दूर से लाया था खरीद के। ये करीब मेरा घर, मैं मिर्ज़ापुर से अगर हूँ तो मैं इसको बनारस से लेके आया था और ये उड़ गया। मुझे तो बहुत खल्ला है कि जो उड़ गया वो मेल था, ये फीमेल है। इसका जो जोड़ा अब मैं बनारस से लाऊंगा, दूसरा लाऊंगा। अभी मैं 1-2 हफ्ते में ला के इसको इसी में डालूंगा मैं, कि इसका जोड़ा नहीं ख़राब करूँगा मैं, इसको जोड़ा इसको करूँगा मैं। और गाइस ये देख सकते हैं आप, पानी मैंने डाल दिया इसमें दाना। अभी मैंने छोटा केज में रखा है, मैंने दूसरा वीडियो मैंने शूट करूँगा मैं, और थोड़ा बड़े केज में रखूँगा इसको मैं, और यहीं पे लगाऊँगा, ये शूट करूँगा यहीं पे। ये लोकेशन देख रहे हैं, यहीं पे मैंने शूट करूँगा। अब आप मेरे वीडियो को लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। ठीक है, बस आज के लिए इतना ही वीडियो दोस्तों।